नमस्कार दोस्तों, ये देखिए सवेरे का खाना है। ये अभी हम इसको भूसा और चोकर वगैरह सब मिला करके दिए हुए हैं। उसके बाद थोड़ा थोड़ा टमाटर दे देते हैं, हरी सब्जी कुछ भी टमाटर में। ये देखिए छोटे बच्चे हैं, बड़ा आराम से खा लेते हैं। अभी का सवेरे का खाना है इन लोगों का। ये देखिए इनको भी सेम खाना है, कोई अलग नहीं है। ये अपना खाना पूरा चट कर चुके हैं। ये टमाटर दे रहे हैं इनको भी। इसके बाद देखिए ये भी अपना खाना खा चुका है, इसको भी सेम खाना दिए हुए हैं। ये देखिए टमाटर, हरी सब्जी कुछ भी। तो बहुत जोर का भूख है, अभी खाना खा चुका है ये भी। और ये भी अब टमाटर दे रहे हैं इसको भी। ये भी छोटे बच्चे हैं, ये भी अपना खाना खा चुके हैं, थोड़ा बहुत बाकी है। ये देखिए एकदम मस्त खाते और खेलते हैं। ये हमारे दो बड़े जानवर, इनको भी खाना इनको भी दे दिया गया था। अभी ये भी टमाटर दे रहा हूँ इनको भी। ये देखिए अभी खाना दिया, अभी तुरंत खा के ख़त्म कर दिए। ये देखिए इनको भी टमाटर दिया। खाने में ज़्यादा पैसा नहीं खर्च होता है टीएमडी रखने में, और इनमें कोई बीमारी भी कम आता है। छोटे मोटे जो बीमारी होते हैं इनको कैसे रखना है, क्या करना है, वही बातें ट्रेनिंग में आपको बताया जाता है। और हमारा जो अगला ट्रेनिंग बैच है वो 10 जनवरी से है। किन्हीं को अगर ट्रेनिंग करना हो तो हमसे संपर्क करके आप अपना सीट बुक करवाइए और ट्रेनिंग कीजिए। थैंक यू।